प्रेमी और दर्शकगण, मेरा लगभग कविता लिखना छूट ही गया था अमेरिका आने के बाद, पर एटलीस्ट इस कवि सम्मेलन के बहाने मैंने फिर से कविता लिखना शुरू किया। तो आप लोग सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये 2 रचनाएं पसंद आएंगी। मेरी पहली रचना में, चूँकि यह होली का अवसर है तो होली से शुरू करती हूँ। ये एक मेरी छोटी सी रचना है। थोड़ी सी नर्वस हूँ लेकिन ठीक है। होली की हुड़दंग, होली की हुड़दंग भैया होली की हुड़दंग, धरा का रोम रोम पुलकित अंग भैया होली की हुड़दंग। नई दुल्हन खोजे पी का संग, नई दुल्हन खोजे पी का संग, जैसे कली यौवन के भार से लज्जित बंद। बच्चे डाले पिचकारी में रंग, बच्चे डाले पिचकारी में रंग, प्रकृति का आनंदित अंग अंग। 9 वर्ष का यह मंगल प्रसंग, 9 वर्ष का यह मंगल प्रसंग, कुछ नई पहल करो हे श्रीकंत भैया होली की हुड़दंग, धरा का रोम रोम पुलकित अंग। धन्यवाद। हमारे हिंदू धर्म में यह चैत्र पूर्णिमा नए वर्ष की शुरुआत है, इसीलिए मैंने अपने पहले पैराग्राफ में इसे नव वर्ष का आगमन को सूचित किया है। दूसरा पैराग्राफ में, चूँकि इस समय पलाश के फूल खिलते हैं, उस और प्रकृति कैसे अपनी सुंदरता दिखाती है उसका वर्णन है। पलाश के फूल हुए और रक्तिम लाल रंग, पलाश के फूल हुए और रक्तिम लाल रंग, सरसों का पीलापन भी निखरा दबंग। कोयल की कूक से मादक पवन, कोयल की कूक से मादक पवन, बसंती बयार से महका बदन। साजन डालो आज ऐसा रंग, साजन डालो आज ऐसा रंग, कि मन नाचे धिनक धिनक हरदम भैया होली की हुड़दंग, धरा का रोम रोम पुलकित अंग। आम्र के नूतन पल्लवों का उपवन, आम्र के नूतन पल्लवों का उपवन, आहा ये मंझर की मादक सुगंध। रूप संभाल नहीं पा रहे ये नयन, रूप संभाल नहीं पा रहे ये नयन, ढोल की ताल पे नाचा मन। छुपके डाला है किसी ने मुझ पर रंग, छुपके डाला है किसी ने मुझ पर रंग, कहो सखी कहाँ का है यह नियम, कहो सखी कहाँ का है यह नियम। छोड़ना ना आज किसी को कोरे बदन, छोड़ना ना आज किसी को कोरे बदन, भैया होली की हुड़दंग, धरा का रोम रोम पुलकित अंग। मेरी ये दूसरी कविता है। मैं एक बहुत ही छोटे जगह से हूँ इंडिया में, और मेरे घर के सामने एक 4 दीवारी बनाई गई थी जब मैं बहुत छोटी थी। नहीं, मैं गुमला से हूँ जो कि रांची से 90 किलोमीटर है, और वो 4 दीवारी बनने से मेरे घर में सब लोग बहुत खुश थे सिवाय मेरे। और इस कविता में उसका वर्णन है कि मेरे मन पे क्या गुजरी जब वो 4 दीवारी बनाई गई। कविता का शीर्षक है, जब मेरे घर के सामने 4 दीवारी न थी। जब मेरे घर के सामने 4 दीवारी न थी, मदारी भी आया करता था, फेरी वाला भी आया करता था, जोर से अपनी गुहार लगाकर उपस्थिति दर्ज कराया करता था। अब तो चारों तरफ ये बड़ी दीवार है, अब तो चारों तरफ ये बड़ी दीवार है, शाम की धूप का आना भी दुश्वार है। बिना बुलाए न अब कोई आता है, बिना बुलाए अब न कोई आता है, न राही पथिक का मेरे घर छाँव पाता है। उन अनजान लोगों की आहट से, उन अनजान लोगों की आहट से बाड़ी मेरी रंग रंगीली थी। पूरे मोहल्ले की खबर, पूरे मोहल्ले की खबर मुझे उन लोगों से यूं ही मिल जाया करती थी जब मेरे घर के सामने 4 दीवारी न थी। जब मेरे घर के सामने 4 दीवारी न थी, भिखारियों का झुंड भी आया करता था, भिखारियों का झुंड भी आया करता था, साथ अपने गाय बकरियों का काफिला लाता था। अब तो ये चारों दीवारों का घेरा है, अब तो ये चारों दीवारों का घेरा है, मानो खुशियों को न आने देने को आतुर इन प्रहरियों ने डाला डेरा है। न भिक्षा पात्र कोई खनकाता है, न भिक्षा पात्र कोई खनकाता है, न माँ रोटी दो की गुहार कोई लगाता है। कैसे दीवार हटा दूँ मैं, कैसे दीवार हटा दूँ मैं, जादू टोना करके कैसे गिरा दूँ मैं। आखिर एक दिन मेरे अंदर साहस जागा, आखिर में एक दिन मेरे अंदर साहस जागा। कुछ ही दिनों में मैंने दीवार में एक छोटा छेद कर डाला। खुशियों का रास्ता मेरे घर तक लाने की,
खुशियों का रास्ता मेरे घर तक लाने की मेरी वह असफल कोशिश थी जब मेरे घर के सामने चार दीवारी बनी। बहुत